उनको चाहिए। आज देश में दिन ब दिन एक समस्या हम देख रहे हैं। जहाँ नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट है वहाँ भारतीय जनता पार्टी हो, आरएसएस हो या एक सांप्रदायिक स्थिति पैदा करने की साजिश जगह जगह पर हो रही है और जिससे समाज की एकता प्रस्तुत ये कार्यक्रम आज भारतीय जनता पार्टी और उनके साथियों का है और इससे सामना करना हो तो मिलकर सामना करना चाहिए। बाकी कुछ न कुछ मतभेद के हो सकते हैं और लार्जर नेशनल इंटरेस्ट के लिए बाकी कोई भी आपस की समस्या हो वो नज़रअंदाज छोड़कर हमने आगे जाने का तय किया है। अब मुझे विश्वास है कि पटना की जो शुरुआत है वो देश में बदलाव लाने की शुरुआत होती थी। मुझे याद है जयप्रकाश जी के नेतृत्व पर एक संदेशा यहाँ से दिया था और पूरे देश में एक अलग माहौल पैदा हो गया। कई आंदोलन यहाँ से देश में शुरू हो गई और देश के इतिहास में इसका स्वीकार किया गया। और आज की स्थिति में जो नीतीश जी ने मीटिंग बुलाई और सब साथी यहाँ आ गए, इनमें से जो बातें हो गई, जो तय करने इस पर हमने बहस किया, इसमें आखिरी शेर शिमला की मीटिंग में हो जाएगा और यहाँ जो मिलकर काम करने का तय किया है इससे हमारा एक नया रास्ता दिखाने का काम शुरू हुआ है और मुझे पूरा विश्वास है देश की जनता उसका समर्थन करेगी। सबसे पहले तो आज हम सब लोगों का